गोपू जी आपके लिए शायरी है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा। तो चलिए गोपू जी आपके लिए शायरी स्टार्ट करते हैं। गोपू जी माफ़ कर देना अगर ज़रा सा भी दिल दुखाया हो तुम्हारा। गोपू जी माफ़ कर देना अगर ज़रा सा भी दिल दुखाया हो तुम्हारा। क्या पता कल कफन में लिपटा मिले ये यार तुम्हारा। कि क्या पता कल कफन में लिपटा मिले ये यार तुम्हारा।